दोस्तों नमस्कार। आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के बीच ग्रिलिंटस सिरप। ग्रिलिंटस कफ सिरप के लाभ, फायदे और उपयोग करने कब चाहिए और इनकी प्राइस के बारे में। तो दोस्तों आज यह ग्रिलिंटस का कॉम्बिनेशन जो है डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनामिन मेलाइट अगाफेनेशियन एंड एमोनियम क्लोराइड सिरप, जो कि एंटी एलर्जिक एंड नॉन नारकोटिक कफ सस्पेंटेंट है, जिसका कॉम्बिनेशन है। तो दोस्तों यह मैन्युफैक्चरिंग करती है, कौन सी कंपनी बना रही है? लेबोरेटरीज ग्रेफियन प्राइवेट लिमिटेड। और इसकी कीमत के बारे में मैं बताऊं तो इसकी कीमत जो है 114 रुपीज़ 99 पैसे, यानी कि 115 रुपया में सभी मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से यह मिल जाएगा। तो दोस्तों ग्रिलिंटस किस बीमारी के इलाज में काम आता है उसे भी समझना जरूरी है। इसे किस बीमारी में दिया जाता है? तो बुखार के साथ खांसी हो तो आप इसे लेकर अपने को अच्छा महसूस करेंगे और खांसी से स्वस्थ रहेंगे। यानी कि बुखार के दौरान जब आप खांसी से परेशान हैं और सीने में दर्द जैसी समस्या आपको हो रही है, तो आप इस सिरप को ज़रूर आजमाएं, जिससे आपकी खांसी का तुरंत राहत दे पाएगी। और साथ ही साथ मैं कहना चाहता हूँ, कफ को निकाल कर यह नाक बहने की प्रक्रिया को यह स्वस्थ रखती है। जैसे आप फीवर में या सर्दी खांसी जैसे नाक और गले में खराश है और गले में दर्द जैसी समस्या बनी हुई है, तो आप इसे पीते हैं तो बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाती है और कफ पूरा आसानी से निकल जाती है। और तीसरा मैं बात करूं तो फ्लू और सूखी खांसी के लिए यह एक अच्छी सिरप है, जो कि धूल से एलर्जी और धूल एवं गर्द से एलर्जी के लिए, यह पानी से एलर्जी और खांसी होती है तो यह रामबाण इलाज है। यह सिरप इसकी जो है इसी तरह का आवश्यकता यानी एलर्जी के लिए यह बहुत ही अच्छी कफ सिरप है, जो कि आप इसे पीते हैं तो एलर्जी जैसी समस्या से भी आप छुटकारा पा जाते हैं। और इसकी खुराक, इसकी डोज के बारे में मैं बात करूं तो बीमारी और उम्र के हिसाब से यह दिया जाता है, और यह बीमारी को देखने के बाद और उम्र के हिसाब से ही इसे डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, फिजिशियन डॉक्टर। और इसे जब भी लें तो आप नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। और इसकी प्राइस तो मैं बता ही दिया। ऐसे एडल्ट के लिए आप 2-2 चम्मच शाम सुबह पी सकते हैं, और छोटे बच्चों के लिए जैसे 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए 5 ml करके सुबह शाम पी सकते हैं। और ऐसे भी डॉक्टर फार्मेसी इसे जब लेते हैं तो डॉक्टर और फार्मेसी की सलाह से ही आप यूज करें तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो दोस्तों इसकी साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करूं तो इसकी साइड इफ़ेक्ट जो है वैसे गर्भवती महिला को नहीं देना है, स्तनपान कराने वाली महिला को दे सकते हैं। और किसी भी तरह का उसमें एलर्जी जैसी खुजली या फिर कुछ वैसी दिखाई दे जिससे उनको महसूस हो कि हमें खुजलीपन या एलर्जी जैसी समस्या है, तो उसे नहीं देनी है। बाकी ये 3 बात ध्यान रखनी है: गर्भवती महिला, स्तनपान कराने वाली महिला, और जिनकी लिवर इन्फेक्शन है उन्हें एक बार आप नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें, उसके बाद ही इस मेडिसिन को उनको देंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। बाकी धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।